गर्मी इतनी भयानक हो चुकी थी कि एक आदमी ने अपने कमरे में 20 नहीं 25 छोटे बड़े पंखे लगा दिए, लेकिन पसीना तो जैसे मस्तियों में बह रहा था। थक हार कर वो आदमी एक बड़ी बाल्टी में बर्फ डालकर उसमें बैठ गया, मगर बर्फ ऐसे पिघली जैसे सूरज ने सीधे उसका पता जान लिया हो। तभी उसका तोता, जो चश्मा पहनता था, उड़कर आया और बोला, तेरे बस का नहीं। अब देख मेरा जुगाड़। तोते ने कहीं से एक जादुई डीप फ्रिज खींच कर लाया, इतना बड़ा कि आदमी पूरा उसमें समा गया। आदमी अंदर जाते ही मुस्कुराने लगा, वाह, अब जान में जान आई। लेकिन तभी तोता धीरे से सुबकने लगा, क्योंकि अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।